व्हाट्सएप डू इंस्टा बड़ी, कैसे हो आप लोग। मैंने मंगाया एक हेडफोन अमेज़ोन से। चलिए देखते हैं अनबॉक्सिंग। तो ये रहा वो हेडफोन जो मैंने मंगाया था अमेज़ोन से, और इसे अमेज़ोन से ऑर्डर करा था। और अगर आप लोगों को अगर ये मंगाना हो तो मैं दे दूँगा लिंक। ये अमेज़ोन से मंगाया है मैंने, बोट का हेडफोन। तो अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी, फिर देखते हैं इसके अंदर क्या है। और दोस्तों आप लोगों को एक बात बता दूँ, ये कोई रिव्यू यूनिट नहीं है जिसकी मैं तारीफ़ करूँगा। जो सच है वो सच बताऊँगा। ये है हमारा बोट का हेडफोन। इसके सामने फेस पे कुछ नहीं है, बस यही लिखा हुआ है बोट। साइड में बोट की ब्रांडिंग। नीचे कुछ नहीं, और पीछे कुछ इसकी इंफॉर्मेशन दे रखी है, बैटरी बैकअप, साउंड और ये सब बाकी वगैरह वगैरह। साथ में ऑक्स केबल भी आती है। तो इसे मैं पहले से ओपन कर रखा था। ये सील खुली नहीं आई थी, सील खुली मैं समझना, पहले से ओपन था। तो निकालते हैं और देखते हैं हमारा हेडफोन। ये क्या गिरा? अरे डिब्बा खाली है, देखो इसे। अच्छा, इसे खड़ा करते हैं। और ये हमारी है हेडफोन को चार्ज करने की केबल, डाटा केबल उसकी। छोटी सी है बहुत। और 3.5 mm जैक ऑक्स केबल इसकी। इसका 3.5 mm का जैक है, और ऑक्स केबल है ये फ़ोन टू हेडफोन कनेक्ट करने के लिए। काफ़ी अच्छी इसकी क्वालिटी है, अच्छी क्वालिटी की है, सॉफ्ट है। अब निकालते हैं हमारा हेडफोन। और उससे पहले ये क्या है? छोटी सी पुड़िया, गांजे की पुड़िया है? अरे नहीं, इसमें हमारी यूज़र मैनुअल वारंटी कार्ड है। निकल जा, अरे निकल जा, हटाओ। ये क्या है? 1 ईयर वारंटी कार्ड है, हटाओ इसे। बोट का वारंटी कार्ड छोड़ो। और ये ज़रूर बिल होगा शायद। हाँ बिल, तो ये बिल है, इसे भी रखते हैं साइड में। और ये यूज़र मैनुअल है, इसे आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, पर मैं पढ़ता नहीं हूँ कभी। और ये क्या है इतना लंबा? अच्छा, इनके और बाकी प्रोडक्ट्स की जानकारी दे रखी है इसमें, और प्रोडक्ट्स के लिए। तो अब सब चीज़ हटाते हैं और फिर देखते हैं हमारा हेडफोन। आजा, बड़े प्यार से इसे हटाओ, फेंको इसे। तो हमारा हेडफोन ब्लैक कलर में है। साइड में बोट की ब्रांडिंग है, दोनों साइड में बोट लिखा हुआ है। और जैसा कि आपको दिख रहा है, ऊपर बोट की ब्रांडिंग दे रखी है, बड़ी प्यारी लग रही है। ब्लैक कलर में, मैक ब्लैक कलर में, बड़ा मस्त लग रहा है। और इसके जो कुशन है बहुत प्यारा, सॉफ्ट है। मैं लगा के देख रहा था तो मेरे को दर्द ही नहीं हुआ। बहुत सॉफ्ट है, इसका दर्द बिल्कुल नहीं होएगा, बहुत सॉफ्ट है। और साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी, A1। ये एडजस्टेबल है शायद, हाँ एडजस्टेबल है। और ये हाँ, जैसा मैं सोच रहा था वैसी है ये अपने हेड के हिसाब से आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, दोनों साइड। और साइड में ही बोट की ब्रांडिंग दे रखी है। इधर ये वॉल्यूम अप एंड डाउन की और पावर ऑफ की एंड नीचे ऑक्स केबल और चार्जिंग केबल का दे रखा है बस। और ये वॉल्यूम अप एंड डाउन की और पावर की है बस। और इसे हम अपने हेड के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और वैसे ये एडजस्टेबल है अपने आप, बहुत अच्छा है देखने में, ब्लैक अच्छा लग रहा है। और साइड में लेफ़्ट और ये राइट लिखा हुआ है साइड में। इसमें अंदर दे रखा है लेफ़्ट और राइट का। और बहुत अच्छी क्वालिटी का है, बहुत अच्छी क्वालिटी का कुशन है। कनेक्ट करते हैं और देखते हैं इसका साउंड टेस्ट। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all
to trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. चलो अब बंद करते हैं। और इसका हमने साउंड टेस्ट करा, बहुत अच्छा हेडफोन है। अगर आपको ये मंगाना हो तो इसका बाय लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से मंगा सकते हैं इसका। और एंड में इसका प्राइस बताएंगे, तो वीडियो में बने रहिए हमारे साथ। और काफ़ी कंफर्टेबल था ये, बहुत कंफर्टेबल है। और लुक भी देखने में बहुत अच्छा लग रहा है ये, आप देख सकते हैं ब्लैक कितना मस्त लग रहा है, एकदम रॉयल, बहुत अच्छा है ये। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading